अगर 3 जुमे किसी मुसलमान ने बगैर उज़्र के, हाँ उज़्र हो सकता है, आप बीमार हैं तो आप पर फर्ज नहीं है, आप मुसाफिर हैं तो मुसाफिर पर फर्ज नहीं है, आप गुलाम हैं किसी के तो आका की इजाजत के बगैर नहीं जा सकते, लिहाजा गुलाम पर भी जुमा फर्ज नहीं है, बच्चे पर भी जुमा फर्ज नहीं है, खवातीन पर जुमा फर्ज नहीं है, वो अपनी जोहर की नमाज अपने घरों में अदा करें, जुमा की फर्जियत नहीं है। लेकिन जिस पर जुमा फर्ज है और फिर वो सिर्फ तहावुनन, कसलमंदी या उसकी अहमियत को न समझते हुए वो अगर जुमे मुसलसल 3 तर्क कर देगा तो तबा अल्लाहु अला कुलूबिहिम भी आ गया और खतम अल्लाहु अला ला यख्तमन अल्लाहु अला क़ल्बि, अल्लाह ताला उसके